वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। और मेरा नाम आशुतोष। और देखिए यहाँ पे एक क्लिक कार्ट वेबसाइट है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। उसकी तरफ से हमारे पास एक जेब्रोनिक्स की स्मार्ट वॉच भेजी गई है और इसके स्पेशल रेट है और ये स्पेशली एडिशन है। अगर आप वीडियो पूरी देखेंगे, वीडियो में आपको एक कोड मिलेगा, उसकी मदद से आपको काफ़ी सस्ते में मिल जाएगी। और यहाँ पे सबसे पहले हम चेक करने वाले हैं कि इस स्मार्ट वॉच को आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। क्या ये फायरबोल्ट को, जो आजकल काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट वॉच बना रही है इंडियन मार्केट के अंदर, क्या वो उसको कम्पीट कर पाती है या नहीं। तो सबसे पहले चलो देख लेते हैं एक बार कि इस बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या चीज़ मिलती है, क्या क्या चीज़ कंपनी हमें प्रोवाइड करती है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बॉक्स का कुछ इस तरह से डिजाइन है, डिजाइन काफी अच्छा है। और यहाँ पे देखिए जानवी कपूर का फोटो लगाया और यहाँ पे लिखा गया है स्पेशल एडिशन। तो स्पेशल एडिशन में यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और हमने पहले से ही ओपन कर लिए थे और फिर भी हमने दोबारा से चेक करने के बाद आपको ये बॉक्स को पैक करके जैसे सब करते हैं ऐसे करके दिखा दिया आपको। और फिर से अब यहाँ पे देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या चीज़ मिलती है। तो सबसे पहले आपको ये बॉक्स को हमने ओपन कर लिया और यहाँ पे सबसे ऊपर ही मिल जाएगी आपको स्मार्ट वॉच। अब यहाँ पे ये स्मार्ट वॉच, अब मुझे ये जो फर्स्ट आप पहली बार में देखोगे तो ये काफ़ी अच्छी और प्रीमियम क्वालिटी की लगती है। ऐसा नहीं है कि या कोई भी आपको ये सस्ती से लगेगी, ठीक ठाक क्वालिटी है। और इसमें सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी है इसका जो ये है मैग्नेटिक स्ट्रैप। अब ये मैग्नेटिक स्ट्रैप है, ये काफ़ी है, इसके अंदर ये है, ये मैग्नेट लगा हुई है। अगर आप देखो तो यहाँ पे मैग्नेट लगी हुई है और ये मैग्नेट है, ये कैसे भी चिपक जाती है। अगर मैं कोई भी चीज़ लोहे की है वो उस पर आराम से ये चिपक जाएगी। काफ़ी पावरफुल मैग्नेट दी गई है और जेब्रोनिक्स की यहाँ पे मैग्नेटिंग पे ब्रांडिंग की गई है, जेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग यहाँ पे डाली गई है। और यहाँ पे सबसे पहले हम इसको कर लेते हैं, यहाँ पे अभी देख रहे होंगे एक स्टिकर से लगाया हुआ है। हम सबसे पहले स्टिकर को निकाल लेते हैं और स्टिकर के जस्ट नीचे आप देखोगे यहाँ पे स्मार्ट वॉच है। पहले से अगर आपने नहीं खरीदोगे, आप शायद चार्ज करना भूल जाओगे क्योंकि ये पहले से डाउन होती है, तो आप इसे चार्ज लगा लेना, आधे घंटे के आसपास ये फुल हो जाएगी। और उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे, अब सबसे पहले बॉक्स के अंदर देख लेते हैं कि हमें क्या क्या कंटेंट मिलता है। तो वॉच को थोड़ा साइड में करते हैं और बॉक्स के अंदर देखते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ मिलती है। कोई नहीं, एक फोम सा मिलता है और साथ में हमें एक चार्जिंग केबल मिलती है जो ठीक ठाक है। आप किसी भी 5 वोल्ट के चार्जर से चार्ज कर सकते हैं, 2 एम्पियर पे चलती है। अगर आपको इस वॉच के बारे में थोड़ा जानना है तो यहाँ पे जेब्रोनिक्स ने एक यूज़र मैनुअल के लिए एक कार्ड दिया गया, आप इसे स्कैन करके सारी चीज़ें इसके बारे में जान सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनको सबको वापस रखते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं कि हमें वॉच लेने लायक है या आपकी नहीं है। तो सबसे पहले बॉक्स पे कुछ चीज़ें मेंशन की गई है, तो यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ दी गई है। तो यहाँ पे दिए गए हैं कॉल फंक्शन। तो यहाँ पे ब्लूटूथ की वजह से आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं डायरेक्ट। और डुअल मेन्यू दिया गया है, कस्टमाइजेबल है, वॉच फेसेस काफ़ी ज़्यादा लगा सकते हो आजकल, ये तो नॉर्मल ही है। और 4.4 सेंटीमीटर 1.72 इंच का ये जो है आपका डायल होगा। और इसमें जो सेंटीमीटर में अगर आपको बताए तो 4.4 सेंटीमीटर का होगा। और यहाँ पे 7 दिन की स्टोरेज दी गई है, आपके जो भी नोटिफिकेशन वगैरह होगी या मैसेज वगैरह होगी यहाँ पे मिल जाएगी। IP67 दी गई है, वाटर प्रूफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। मेडिटेटिव ब्रीथिंग वगैरह आप इसमें काफ़ी सारे सेंसर वगैरह दिए गए, आप यूज़ कर सकते हो। इसका मेटल बॉडी दी गई है, हाँ वाकई ये मेटल है, क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। 7 स्पोर्ट मोड दिए गए हैं, कैमरा म्यूजिक आप इसकी मदद से ही कंट्रोल कर सकते हैं। और इसके साथ जो ये दिए गए हैं ना, ये स्ट्रैप, ये मेटल का दिया गया है, ये कोई प्लास्टिक नहीं है, रबर नहीं है, ये मेटल स्ट्रैप दी गई है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी मुझे लगी। अगर आपको थोड़ा सा क्लोजअप लुक दिखाया जाए तो देख लीजिए, ये मेटल की दी गई है। और कोई भी अगर आप देखोगे किसी भी लोहे की चीज़ को ये बड़ी आसानी से कर लेता है। यहाँ पे देखिए ये बड़ी आसानी से चिपक जाती है। अब देखिए यहाँ पे मेटल की है और यहाँ पे देखिए किस तरह से बड़ी आसानी से। अब यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहले हम इस स्मार्ट वॉच को, इसके अंदर फीचर क्या क्या है और हमें लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो ये यहाँ पे हमने बांध लिया है और सबसे पहले हम यहाँ पे इसकी कुछ जो इसके अंदर फंक्शन दिए गए उसको यूज़ करके देखने वाले हैं। तो काफ़ी पावरफुल मैग्नेट है। तो देखिए यहाँ पे आपका अगर हाथ थोड़ा बारीक भी है तो आप इसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आप इसे टाइट जितना चाहो कर सकते हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चेक करते हैं ब्लड प्रेशर, क्या ये एक्यूरेट करती है या नहीं करती। और आगे हम आपको बताएंगे कि इसकी जो एप्लीकेशन आती है आप उसे कैसे यूज़ कर सकते हो। उसके अंदर भी काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर दिए गए हैं, हमने यूज़ किया है काफ़ी अच्छे से। आप उसे कैसे डाउनलोड कर सकते हो और कैसे आप उसे यूज़ करेंगे। तो ब्लूटूथ से आप कनेक्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेसिक सही वही फीचर रहेगा जैसे। तो यहाँ पे देखिए आई बटन पे आप जाके इसके बारे में सब कुछ जान सकते हो, जैसे ये कब बनी थी, मैक एड्रेस वगैरह क्या है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं। अब यहाँ पे चलते हैं इसके बेसिक डायल पैड में। तो यहाँ पे ये जो इसका आप देख पा रहे होंगे जो इसका इंटरफेस है, कुछ आप सिमिलर देखोगे कि एप्पल टाइप ऐसा ही कुछ दिया गया है जैसे स्मार्ट वॉच के अंदर होता है।
ठीक ठाक है इसका यूजर इंटरफेस, कुछ इतना ज़्यादा हाई लेवल भी नहीं है लेकिन अच्छी है, ऐसी जिस रेट के अंदर आती है उस रेट के अंदर काफ़ी अच्छा ये है। अब सबसे पहले हम देखते हैं इसका हार्ट बीट मॉनिटर कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम देखें यहाँ पे चेक करते हैं, तो अभी ये चेक कर रहा है, देखते हैं कितना समय लेता है यहाँ पे। तो यहाँ पे अभी हमने इसका जो BPM है वो 71 आया है। तो चलिए एक बार और चेक कर लेते हैं कि हम 2 बार चेक करते हैं बिल्कुल आपके सामने कि ये किस तरह से यहाँ पे एक बार अभी तक का तो एक्यूरेसी ठीक ठाक ही है, कोई ज़्यादा अप डाउन नहीं हुआ है। अब देखते हैं एक सेकंड बार भी किस तरह से आपको कैसा रिजल्ट यहाँ पे प्रोवाइड करता है कि सेंसर की क्वालिटी कैसी हो सकती है। तो देखिए अब इतना ज़्यादा रिफ्लेक्शन आया है 92 और फर्स्ट टाइम पे था 71। तो आप कह सकते हो कि इस रेट में आपको एक्यूरेसी उस लेवल की नहीं मिलेगी, आप इस पर पूरी तरह रिवाइवल नहीं कर सकते, लेकिन हाँ आप चाहे तो थोड़ा सा आइडिया ले सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले अब ये हो गया और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे SpO2 मीटर भी दिया गया है, तो हम इसको भी चेक कर लेते हैं ऑक्सीजन आपकी बॉडी के अंदर कितनी है या नहीं है। तो यहाँ पे हम इसको भी चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए SpO2 96 आया है और अब यहाँ पे अगर मैं एक बार और चेक करके दिखाऊँ आपको SpO, तो यहाँ पे देखिए ये दोबारा चेक करेगा तो अभी 98 आया है। तो इसमें ज़्यादा वेरिएबल नहीं आया इसके अंदर, ठीक ठाक ही है इसके अंदर। ये आपको SpO2 वगैरह आप इसमें भी केवल आइडिया ले सकते हैं, आप पूरी तरह से इस पर डिपेंड नहीं कर सकते। और यहाँ पे और काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो चलिए आगे अब देख लेते हैं कि इसके अंदर हमें सेटिंग के अंदर क्या क्या चीज़ मिलती है। तो सेटिंग के अंदर बेसिक सी चीज़ें मिलती है, ब्राइटनेस वगैरह मिलती है, सबसे ऊपर ही मिल जाएगी, ब्लूटूथ और फ़ोन का मिल जाएगा आपको, और साथ में आप रीसेट कर सकते हो ब्लूटूथ वगैरह को, वाइब्रेशन कर सकते हो, DND लगा सकते हो। एक इसमें दिया गया है थिएटर मोड, आप उस पर जाके अगर ब्राइटनेस कोई ऑटोमेटिक एडजस्ट वगैरह कर लेता है, डायल स्विच कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो, पावर ऑफ कर सकते हो। अब हम यहाँ पे आपको करते हैं जैसे कि आप इसे कैसे डाउनलोड करोगे इसके आपको, तो यहाँ पे देखिए QR कोड दिया गया है वॉच के अंदर ही। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें करना क्या है, यहाँ पे चलना है ऐप और QR कोड पे और जस्ट आपको ये स्कैन करना है और आपके मोबाइल में वो ऐप आ जाएगा। और आप देख लेते हैं ऐप के अंदर क्या क्या हमें फीचर मिलते हैं। पे हमने इसका ऐप डाउनलोड कर लिया है और सबसे पहले हम इस ऐप को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या क्या। ये देखिए यहाँ पे लिखा है जेब्रोनिक्स, आप यहाँ पे अपनी जो प्रोफाइल वगैरह है आप दे सकते हो। जस्ट हमने क्या किया है, इसको राइट कर दिया है, अलो कर दिया है इसकी जो भी कुछ। और यहाँ पे देखिए हमें काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है। आप अपना जो हेल्थ, स्मार्टफोन गेट हेल्थ मोर इन्फॉर्मेशन पे आप ऐड करनी है जस्ट आपको, और जस्ट आपको ऐड करने के बाद यहाँ पे देखिए आप पूछेगा ओनली, अभी तो वो नॉर्मल परमिशन है वगैरह आप जो भी हो, अभी हम इसको दे देते हैं। अभी ये ढूंढ रहा है, अभी ये देखिए इसने ढूंढ लिया, JFIT 7220CH नाम से आ गई है। जस्ट हमने देखिए यहाँ पे कनेक्ट हो गई है और यहाँ पे देखिए हमें क्या क्या चीज़ मिलती है। यहाँ पे स्टेप वगैरह मिलते हैं, स्लीप मॉनिटर वगैरह मिलता है, हार्ट रेट का यहाँ पे ऑप्शन है, BP वगैरह दिया गया है, ब्लड ऑक्सीजन दी गई है, आउट डोर रनिंग वगैरह दी गई है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे वॉच फेसेस वगैरह यहाँ पे मिलते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं, देखिए ये जो 4 है ये अभी आप यहाँ से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी हमने ये वाला यूज़ कर दिया तो आप देख पा रहे होंगे अभी ये वाला ही आ गया है इसमें, तो अभी यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये वाला यहाँ पे आ गया है। तो आप यहाँ से जो भी चाहे यहाँ पे विद इन सेकेंड ये चीज़ें बदल जाती है। यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होंगे विद इन सेकेंड ये चीज़ें यहाँ पे बदल जाती है, तो काफ़ी फास्ट है, इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें देखते हैं, अगर आपको और भी वॉच फेसेस चाहिए तो आपको यहाँ पे जहाँ पे जाना है, वॉच मोर फेसेस पे जाना है और जस्ट आपको यहाँ पे काफ़ी सारे वॉच फेसेस मिल जाएंगे और यहाँ पे आप जो भी चाहो यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन, यहाँ पे अब ऐप के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे नोटिफिकेशन वगैरह आप किस किस ऐप के आपको चाहिए, यहाँ पे मैक्सिमम सभी दिए गए, फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सअप, स्काइप, इंस्टाग्राम, लाइन, काका, वीचैट, जो भी है अदर वगैरह यहाँ का ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ पे जो भी चाहो नोटिफिकेशन अपने स्मार्ट वॉच पे ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे आपको आने वाली नहीं है। अलार्म वगैरह आप यहाँ से सेट कर सकते हो, यहाँ पे इसमें ही आपको आवाज़ आएगी। और एक और खास बात है कि इसकी स्पीकर की आवाज़ काफ़ी अच्छी है, आपको हम सुनाएंगे काफ़ी, हमें भी पहली बार में यकीन नहीं होता, काफ़ी अच्छी क्वालिटी लगी हमें स्पीकर की। और यहाँ पे देखिए शटर वगैरह आप फोटो वगैरह आप यूज़ कर सकते हो, फोटो के लिए आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। आपको जस्ट कुछ नहीं करना, हम आपको एक फ़ोटो भी खींच के दिखाते हैं। चलो इसका ही फ़ोटो आपको अभी हम लेके दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या, देखिए ये यहाँ पे अब 3 सेकंड को आपको जस्ट हाथ को टिल्ट करना है और ये फ़ोटो खिंच जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ध्यान से देखना, अभी हमने ये कैमरा यहाँ पे है और यहाँ पे 1 2 3 का ऑप्शन यहाँ पे आएगा। अभी हम कुछ नहीं कर रहे, अब जैसे आपको हाथ को हल्का सा टिल्ट करना है, देखिए 3 2 और 1, ये यहाँ पे फोटो खींच गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम कॉल कर लेते हैं, क्योंकि ये सिंक है तो ब्लूटूथ से हमें कनेक्ट करनी पड़ेगी। तो बेसिकली ब्लूटूथ पे जाके आपकी जो भी सीरीज होगी आप यहाँ से डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हो। तो देखिए हमारी ये कनेक्टेड है कॉल मीडिया के लिए, तो आप भी डायरेक्ट देखिए नॉर्मल जैसे कनेक्शन होता है वैसे ही आप कर सकते हो। तो यहाँ सबसे पहले हम 1980 मिला देते हैं और आंटी के पास फ़ोन कर देते हैं, जो बोलती है बार बार। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस पर कॉल करते हैं, तो देखिए आवाज़ कैसी आएगी, तो चेक कर लेते हैं। आपका स्वागत है,
एयरटेल 5G प्लस अब लाइव है। तो देखिए यहाँ पे एयरटेल है, आवाज काफी सॉलिड है, काफी ज्यादा आ रही है, आप बड़ी आराम से सुन सकते हैं। तो देखिए आवाज काफी सॉलिड थी, आप बड़ी आराम से सब कुछ सुन सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसका डायल पैड है, जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है, डायल पैड पे चलना है और हम यहाँ पे 198 ही मिलाएंगे। दोबारा से देखते हैं कि, तो देखिए यहाँ पे आप मोबाइल पे देख रहे होंगे, तो मोबाइल में भी आ रही है और आप यूज कर सकते हो डायरेक्ट। तो अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइजेस की, जो क्लिक कार्ट की तरफ से हमें स्पॉन्सर्ड की गई थी। और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आपको उसका व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, पर्सनली भी आप इससे खरीद सकते हो उनके आई की मदद से। तो यहाँ पे हम सबसे पहले आपको एक कूपन कोड देते हैं W4M200, आपको फ्लैट 200 रुपए का ऑफ मिल जाएगा। और करंट सिचुएशन के अंदर फ्लिपकार्ट अमेजोन पे भी इसने की नहीं मिलने की 2000 रुपए में आपको मिल जाएगी, फ्री डिलीवरी आपको मिलेगी और आपको पैन इंडिया सपोर्ट मिलेगा। तो यहाँ पे अब बात कर लेते हैं इसके स्पीकर की क्वालिटी की, जो काफी जबरदस्त हमें लगी और काफी अच्छी और तेज साउंड है, आपको मजा आ जाएगा सुन के। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसके आवाज सुन लेते हैं, आपको एक बार चलिए सुनते हैं और मजा आ जाएगा आपको। कान में लगा लीजिए लीड। तो ये काफ़ी अच्छी साउंड लगी, काफ़ी अच्छी तेज है साउंड, इनफ है इस एक स्मार्ट वॉच के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हमने एक एप्पल क्लोन के लिए भी बनाई थी, वो अल्ट्रा का जो क्लोन था, आप उसे भी जाके देख सकते हैं।